टू ऑल द फादर्स आउट देयर, कभी कभी प्यार से ज्यादा अवेयरनेस जरूरी होती है। आप बच्चे को बाइक पे ले जाते हो, बाहर स्मोक करते हो, स्ट्रॉन्ग परफ्यूम लगाते हो, और जब माँ बोलती है बच्चा ज्यादा सफर कर रहा है, आप कहते हो बड़े होके ठीक हो जाएगा। यही गलती हो जाती है। अगर बच्चे बाइक पे जा रहा है, मास्क पहनाइए। डस्ट और पोल्यूशन रिपीटेड कॉफ को ट्रिगर कर सके। अगर आप स्मोक करते हो, इवन आउटसाइड होम भी रिस्की है। पैसिव स्मोकिंग और स्मोक पार्टिकल्स आस्थमा रिस्क और रिपीटेड कॉफ बढ़ा सकते हैं। अगर मदर बोल रही है कि बच्चा ज्यादा सफर कर रहा है, लिसन केयरफुली। मदर ऑफन नोटिसेस द चाइल्ड सफरिंग फर्स्ट। और स्ट्रॉन्ग परफ्यूम्स अवॉइड कीजिए। फ्रेग्रेंस बेस्ड प्रोडक्ट्स भी कॉफ ट्रिगर कर सकते हैं। बेटर ऑप्शन मॉइस्चराइजिंग लोशन या क्रीम। फादर होना सिर्फ प्रोटेक्ट करना नहीं, समझना भी है। इस रील को सेव करो, हर फादर को शेयर करो। फॉलो फॉर रियल चाइल्ड हेल्थ गाइडेंस।